देख भाई टर्च रे लो लाइट प्रोब्लेम आसुची तो एमती देख आगे मुझे गोटे पट्टी रखी देख हल्का लाइट आमर ग्लो करुच्ची तो ये देख सर्ट करुच्ची स्विच को आमर ब्राइटनेस बढ़ी जाऊँगी जमी परफेक्ट ब्राइटनेस आसूँ तो एमती टर्च आसे लो लाइट प्रोब्लेम जो आम बैटेरी ओके अच्छी सब किसी बल्ब भी आमर ओके अच्छी हेल्ले लो लाइट प्रोब्लेम आसूँ स्विच लगी तो देख मुझे बल्ब देख आमर हल्का ग्लो करुच्ची मुझे टच करुच्ची आउ थे सर्ट करुच्ची आम ब्राइटनेस देख बढ़ी जाऊँगी तो ये टाइप आम स्विच को रिप्लेसमेंट थोड़े करवा देखा केमती आम कौन कंडीशन बनूची एबे देख मुझे गोटे न्यू स्विच रिप्लेस कर देछि रेड कलर आटा ब्लैक था एबे देख लाइट पूरा आमर परफेक्ट है तो एमती स्विच रिप्लेसमेंट कर आराम से टच रिपेयर हो ओरिजिनल स्विच ना कस्टमर यही टाइप कंडीशन नहीं आम पाक आनी तो ये देख एमती रिप्लेसमेंट करदेल जोटा बैटेरी भी आमर ओके अच्छी।